नीचे का रिएक्शन। क्या चूतिया है बेबू। देखा हमने। ओह फक। हाँ रोड के लिए। हाँ मोबाइल कंप्यूटर दोनों से कनेक्ट हो जाता है। अरे इन बाइकों में चाहिए होता है। राइडिंग करते हैं क्या? हाँ छोटा मोटा, कोई ज़्यादा बड़ा नहीं। चलिए थैंक यू। हेलो। अबे ले उड़ गया। ये थोड़ा टाइट रहेगा, ये देख रहे हैं फ्रंट कितनी बैठ रही है। फ्रंट इतनी बैठनी नहीं चाहिए। ये लोग चूती है, अपने आप को बदमाश समझते हैं। देखिए ये उल्टा जाके पता 3 माल का हाथ कर लेंगे। उनके चक्कर में कोई एक्सीडेंट हो जाए, कोई देख नहीं रहा हो, ध्यान ना दे रहा हो, लोड़े लोग हैं। बहुत 30 मार कहाँ हैं, उड़ा ले जाएंगे। है ना ड्राइवर।